आप सबका आपके अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं अनबॉक्स करने वाली हूँ एक ड्रेस जो कि मैंने फ्लिपकार्ट से मंगवाई है। और इसे अनबॉक्स करने से पहले सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, अगर आप मेरे चैनल पहली बार देख रहे हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और साथ ही साथ लाइक बटन, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक दबाना ना भूलें। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो कुछ इस टाइप की ड्रेस मुझे पैकिंग में रिसीव हुई है, देख सकते हो। सबसे पहले हम बात करेंगे इसकी शिपिंग डेज की। तो ये मुझे 4 डेज़ में रिसीव हो गई है और मैं इसे ओपन करके दिखाती हूँ। कुछ इस टाइप के ब्लू कलर का ड्रेस है, आप देख सकते हो, नेवी ब्लू भी होता है और सिंपल पैकेजिंग है। पैकेजिंग कुछ खास नहीं है, नॉर्मल पैकेजिंग इन्होंने दे रखी है। अब हम इस ड्रेस को ओपन करते हैं और देखते हैं एक्चुअली है ड्रेस कैसी। ये इस ड्रेस को देखने में तो ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर दिख रही है। ब्लू कलर है तो और ज़्यादा ब्यूटीफुल है। इसके साथ हमें 3 चीज़ें रिसीव हुई हैं। पहली चीज़ है ये चुन्नी, जो कि बनारसी चुन्नी है। और दूसरी चीज़ तो ये आपकी ड्रेस है, जो लहंगा पूरा। और तीसरी चीज़ इसी के अंदर अटैच है, जो कि मैं आपको साथ ही साथ दिखाती जाऊँगी। सबसे पहले हम बात करेंगे चुन्नी की। तो चुन्नी किस टाइप की हम देख लेते हैं। इसे मैं ओपन करके दिखाती हूँ। ये पिंक कलर का चुन्नी है, बनारसी चुन्नी जिसे कहते हैं। पूरा 2 मीटर का चुन्नी है। इसका लेंथ अच्छा है, बट क्या चढ़ाई जो जिसे कहते हैं वो प्रॉपर नहीं है, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल और प्यारी सी चुन्नी है, आप देख सकते हो। अब हम बात करेंगे इसके अंदर की ड्रेस की। तो वो मुझे कैसा रिसीव हुआ है मैं आपको दिखा देती हूँ। ये जो ड्रेस है ये ब्लू कलर का है, पूरे उसमें सिल्क फैब्रिक है इसका और कुछ इस टाइप का ड्रेस है। नीचे इन्होंने वर्क करके रखा है गोल्डन थ्रेड से, आप देख सकते हो, बहुत ही प्यारा लग रहा है। पूरा हाफ लेंथ में इन्होंने वर्क किया है पूरे में। अब इसकी कमर की बात की जाए तो ये कमर आराम से 56 तक वाली वेस्ट पे बहुत ईजीली आ सकती है। इसमें कुल 9 प्लेट्स दे रखी है उन्होंने, जिसके कारण जो यूज है वो भी काफ़ी अच्छा सा होने वाला है, आप देख सकते हो। अब हम बात करेंगे इसके अंदर जो मेन इसका ब्लाउज पीस है, आप उसको देखिए कंफ्यूज मत होइएगा। उन्होंने ये अंदर इस टाइप से अटैच करके रखा है। ये पूरे 1 मीटर का कपड़ा है, प्लेन है, इन्होंने दे रखा है, जो कि बहुत ईजिली एक्सेल साइज तक भी ब्लाउज बन जाएगा। अगर अब हम इस ड्रेस के अंदर की बात की जाए तो अंदर इन्होंने प्रॉपर लाइनिंग दे रखी है, जो कि शॉर्टिंग के कपड़े की है और काफ़ी अच्छी है और पूरे में लाइनिंग दे रखी है। ओवरऑल ये जो ड्रेस है बहुत ही ब्यूटीफुल है, देखने में तो बहुत ही प्यारा लग रहा है। जो इसका टॉप पोर्शन बनेगा वो प्लेन है, लेकिन जो नीचे है इन्होंने बहुत अच्छे से इन्होंने लाइनिंग डिज़ाइन करके रखी है। कॉपर कलर के थ्रेड्स हैं, ये आप देख सकते हो, कॉपर उससे पूरे उसमें डिज़ाइन उन्होंने करके रखी है, जो कि बहुत प्यारी है। सबसे बेस्ट चीज़ ये है इस ड्रेस की कि इसमें इन्होंने ये जो चुन्नी दे रखी है, कॉन्ट्रास्ट कलर की पिंक कलर की चुन्नी है, वो भी बनारसी, जो कि बहुत ही ब्यूटीफुल है और इस ड्रेस का मेनली वो लुक बढ़ा देगा। अगर इस ड्रेस को इमेज से कंपेयर किया जाए तो एज इट इज़ बिल्कुल सेम है, जैसा इमेज में दिखा रखा था इन्होंने, बिल्कुल वैसी ड्रेस है, इवन इससे कहीं ज़्यादा प्रिटी ड्रेस है। अगर इसकी लेंथ की बात की जाए इस ड्रेस की तो अच्छी खासी इन्होंने लेंथ दे रखी है। बहुत ईज़िली ये 5'6", 5'7" हाइट वालों को बहुत ईजी आ सकती है और आप इसे हील्स के साथ भी वेयर कर सकते हैं। अगर इमेज से कंपेयर किया जाए तो ये ड्रेस बिल्कुल एज इट इज़ सेम है, कोई डिफरेंस नहीं है। इवन इमेज से ये ज़्यादा ब्यूटीफुल ड्रेस है। अगर मैं इसे मतलब अगर इसकी क्वालिटी की बात की जाए तो बहुत ही अच्छी क्वालिटी दी गई है और मैं इसे 10 में से 8 रेटिंग देना पसंद करूँगी, क्योंकि मुझे ये काफ़ी ब्यूटीफुल लगा। इसका फैब्रिक भी काफ़ी अच्छा है, सेल्फ फैब्रिक है, शाइन कर रहा है, बहुत ही ब्यूटीफुल ड्रेस है। अगर इनकेस अगर इस ड्रेस को लेना चाहें तो मैं इसके लिंक नीचे मेंशन कर दूँगी, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर चेक कर सकते हैं। और अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छा लगा तो वीडियो देखना अच्छा लगता है तो प्लीज़ अपने चैनल को सब्सक्राइब करना, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे लाइक करना ना भूलें। और साथ ही साथ इस वीडियो के रिलेटेड अगर आपको कुछ भी पूछना हो तो आप मुझे इसे कमेंट करके पूछ सकते हैं और मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, बाय बाय।